दोस्तों नमस्कार। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। हम भी ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि हम सभी अच्छे रहें। आज का जो हमारा होम्योपैथिक टॉपिक है वो है क्राउट। क्राउट जिसे हिंदी में घुंडी खांसी कहते हैं। घुंडी खांसी अक्सर बच्चों को हुआ करती है। इस प्रकार की खांसी में सबसे पहले रोगी बच्चे के गले में सूजन आ जाती है। बच्चे का गला बंद सा हो जाता है, जिसके कारण कभी कभी उसे बुखार भी आ जाता है। रात को सोते सोते अचानक बच्चे को महसूस होने लगता है कि उसकी सांस जैसे बंद हो रही हो, जिसके कारण जो है बच्चा घबरा कर उठ बैठता है। घुंडी खांसी के कारण बच्चे का चेहरा जो है लाल और फिर पीला पड़ जाता है। उसकी आंखें भी घूम जाती हैं, गले की नसें फूल जाती हैं, हाथ पैरों में ऐंठन सी पड़ने लगती है। कुछ देर के बाद बच्चे की सांसों में से अजीब अजीब सी आवाज़ें आने लगती हैं। ये घुंडी खांसी यानी कि क्राउट 3 प्रकार के होते हैं। ऐंठन, स्पाज्मोडिक, ठंड लगने की वजह से कैटल क्राउट, गले में झिल्ली पड़ जाने से। ऐंठन के कारण होने वाली घुंडी खांसी में होम्योपैथिक औषधि बहुत ही लाभदायक होती है। पहली जो दवा है वो है बेलोडोना। बेलोडोना के लक्षण कुछ इस प्रकार हैं। अगर रोगी को अचानक घुंडी खांसी होती है लेकिन इसके होने का कारण ठंड न होकर ऐंठन या अन्य कोई कारण होता है, तो ऐसे में रोगी को बेलोडोना औषधि की 6 देने से बहुत ही लाभ होता है। 6 को हर 2-2 घंटे पे या 3 घंटे पे देते रहें। ठंड लगने से होने वाली घुंडी खांसी। इकोनाइट स्पॉन्जिया या हिपर सल्फर। अगर रोगी को जुकाम खांसी के बीच में अचानक घुंडी खांसी होना शुरू हो जाए तो उसे सबसे पहले इकोनाइट औषधि की 200 की शक्ति का पावर का, उसके बाद में 3-4 घंटे के बाद भी स्पॉन्जिया की 200 की पोटेंसी, और फिर अंत में 3-4 घंटे के बाद में हिपर सल्फर 200 की पोटेंसी। इसे 2 बूंद आधे कप पानी में डाल के देते रहें। याद रखें, इकोनाइट, उसके बाद में स्पॉन्जिया और फिर जो है हिपर सल्फर 200 की पोटेंसी में 3-4 घंटे के बाद में देते रहें। एक छोटी सी जानकारी हम देना चाहते हैं कि घुंडी खांसी की दी हुई इन औषधियों को रूटीन की तरह देना नहीं चाहिए। रोगी को ठंड के कारण होने वाली घुंडी खांसी में इकोनाइट औषधि की 200 की पोटेंसी जो है देने से के बाद स्पॉन्जिया औषधि नहीं देनी चाहिए, जब तक कि रोगी की छाती में जमा हुआ बलगम ढीला होकर आसानी से नहीं निकल जाता। जब कफ निकलने लगता है तो उसमें स्पॉन्जिया औषधि दी जाती है। जिस समय काफ़ी कफ निकलने लगता है और सुबह के समय तो बहुत ही ज़्यादा निकलता है तो हिपर सल्फर औषधि को देना चाहिए। गले में झिल्ली पड़ जाने से होने वाली घुंडी खांसी, इसमें जो है कैलिबाइक्रोम या ब्रोमाइन जब रोगी के गले में अंदर श्लेष्मा की झिल्ली में फंस जाए और जो धागे जैसे तथा सख्त हो और जिसके खींचने से लंबी तार से बन जाए, तो इस औषधि के प्रयोग से रोगी के गले में फंसी हुई झिल्ली गल जाती है और गला साफ हो जाता है। कैलिबाइक्रोम या ब्रोमाइन औषधि की 6 पोटेंसी को 2 बूंद गर्म पानी में डालकर इसे बच्चे को देना चाहिए हर 2 घंटे पे, या फिर उसके भाप से गले में सिकाई करनी चाहिए। ये एक अच्छा उपाय है घुंडी खांसी को कम करने के लिए। आशा है छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा। कि पसंद आए तो कृपया इसे अपने प्रियजनों को अवश्य भेजें। जय हिंद, नमस्कार। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव एनी मैन।